मेरा नाम अमीन खान है। मैं अदनान का पिता हूँ। न्यूटन चिखली, तहसील परासी, जिला छिंदवाड़े से हूँ। मेरा लड़के का जब ट्रीटमेंट हुआ था, बुखार आया था, तो जब उसकी तबीयत ज़्यादा बिगड़ गई तो हमने छिंदवाड़ा नागपुर लेके गए थे उसको। तो जब ज़्यादा वो लगने लगा तो हमने तुरंत डॉक्टर से मुलाकात की जब इलाज के दौरान। तो उन्होंने बोला वो डिफ़िकल्ट है, वो बोले इसकी भी बोले तबीयत थोड़ा सा डिबेट कर ले तो आपको थोड़ा पैसा का इंतजाम करना पड़ेगा, किडनी का इन्फेक्शन बताया था डॉक्टर ने नागपुर में भी। तो हमने तुरंत में तो जेवर भेज दिए थे हमने। और उसके बाद फिर उसकी तबीयत नहीं आराम लगी, सुधरी, तो फिर उसके बाद हमने रिश्तेदारों से, अड़ोस पड़ोस वालों से उधार पानी करके 6-7 लाख रुपए हमको लग गए। यानी हमको लेना पड़ा उधार, इधर उधर से जेवर तक हमने भेज दिए तुरंत। और उसके बाद अब कंडीशन ऐसी है कि ना हमारा बच्चा बचा और ना ही पैसा बच पाया। पैसा तो लग गया उसको, हमको गम नहीं है, लेकिन हमारा बच्चे को हम नहीं बचा पाए।